सेल्फी लेना अच्छे से रिक्तू उधर से तू एंगल प्लीज हो गया थैंक यू फटाफट इतना टाइम तू जा गया Well, I'm super excited and thrilled to get this award. Thank you so much, RV Iconic Awards. And I've got the award of most stylish and glamorous icon. So it feels amazing and it feels really nice to be appreciated for your work. Thank you. So my movie is going to be released. It's with Amisha Patel. It's called Toba Tera Jalwa. Soon it's going to be released on Amazon. So yeah, looking forward to it. सबसे अच्छी एक मैं कहना चाहूँगी अच्छी पहल और काफ़ी अच्छे कलेक्शंस लगे मुझे और ढेर सारी शुभकामनाएं देना चाहूँगी सारे मॉडल सारी ड्रेसेस सब कुछ सारे जो भी डिज़ाइंस थे काफ़ी अच्छे थे और थैंक्स कहूँगी रूपा जी को विजय जी को एसके जी को ढेर सारी शुभकामनाएं अभी ससुराल सिमर का चल रहा है शो कलर्स चैनल पर जो कि मंडे टू संडे आता है और मैं उसमें जो किरदार निभा रही हूँ वो है यामिनी देवी का थैंक यू They're doing a fantastic job and I've come to know that they're doing it since a couple of years and it's a good thing that they're doing by motivating young and upcoming talent and it's a great platform and I am especially thankful to Rupa and Vijay Shastri ji for handing me this prestigious award and especially from one of my favorite actors Shreyas Talpade I've been a huge fan of his since his film Iqbal and it's just a huge honor thank you I am working on a couple of new songs of mine and this won't really be the right time for me to talk about the songs that I'm doing but there are a few coming up with Saregama music yeah thank you वेल फर्स्टली मुझे फिटनेस दीवा अवार्ड मिला है सो आई वुड लाइक टू थैंक आर वी एंटरटेनमेंट्स फॉर दिस एंड रूपा शास्त्री एंड डॉक्टर विजय शास्त्री एंड थैंक यू सो मच फॉर दिस अवार्ड और इसका क्रेडिट मुझे भी जाता है बिकॉज इट टेक्स अ लॉट टू मेंटेन दैट वेट और यू हैव टू बी योर ओन हीरो एंड कीप गोइंग ऑन सेल्फ मोटिवेटेड रखना पड़ता है खुद को सो या एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू मैनी मोर थैंक यू या I got this award for best talent actress OTT. Feels great every time. बहुत अच्छा लगता है जब ऐसे award मिलता है तो and you get motivation to work more hard and do something good in your life. So I'm really happy कि मुझे ये award मिला है and yeah I enjoyed a lot. Yes, I just finished my film Dreamy Singh. अभी उसका shoot finish हुआ है. Some songs are left. So this is coming out very soon and one more song is coming out maybe in next week. So yeah, couple of things are lined up, excited. Thank you. Rahul. ये जो अवार्ड है बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है सबसे इस अवार्ड की सबसे ब्यूटीफुल बात यह है कि जिस इंडस्ट्री में हम काम करते हैं
और जो एक्टिंग इंस्टीट्यूट के गुरु है श्रेयस, उन्होंने दिया है और इट्स अ ब्यूटीफुल फीलिंग, इट्स अमेजिंग. थैंक यू. We're really happy and it's our pleasure to have received an award from Mr. Shreyas Talpade, and it's a huge honor for us. What would you like to say? Definitely. I just wanted to say that keep loving and keep supporting us. It's been a complete immense pleasure to be here. Thank you so much. Abhi actually hamara ek ongoing show chal raha hai which is Twin Interview, and surprises aa rahe hain. In fact, अभी पता चला कि अगले हफ्ते ही आ रहे हैं, तो प्लीज कीप बी अपडेटेड. या एक्चुअली थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू. अच्छा ठीक है, एक लास्ट, एक बच्चे के लिए ओके, बस लास्ट है ना, चलो आ जाओ. बाउंसर मेक द चेक. ऑर्डर. अरे यार मैम, क्या कहना चाहेंगे आरवे एक्टिंग अचीवर्स अवार्ड के बारे में और इसका ऑर्गेनाइजर के बारे में? आई थिंक इट्स एब्सोल्युटली वंडरफुल दैट आरवे, यहाँ पे देखें, यहाँ देखें, थैंक यू. आई थिंक इज़ एब्सोल्यूटली अमेजिंग कि आर वी हैज़ कम फॉरवर्ड एंड ऑर्गेनाइज्ड एन अवार्ड फंक्शन जहाँ पे वो लोगों को फेलिसिटेट करते हैं, उनको रिकग्नाइज कर रहे हैं उनके एफर्ट्स फॉर रिकग्नाइजिंग देयर एफर्ट्स नॉट जस्ट इन आर इंडस्ट्री बट ऑल्सो इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड. आई थिंक द मीडिया फ्रेटर्निटी एंड द कॉर्पोरेट वर्ल्ड आर वर्किंग हैंड एंड ग्लव टुगेदर. आई थिंक द बिजनेस अक्रॉस दीज टू कॉम्पोनेंशियल इम्पॉर्टेंट सेक्टर्स इज एक्सपेंडिंग, सो आई थिंक इट्स ग्रेट दैट RV has come forward to appreciate, recognize, and we have Shreyas Talpade giving out and honoring these awards to all the amazing talented women, men, the generations to come are being awarded for the work they've done and inspiring them that they can aspire to do better. So I think jo inki company hai kafi tarakki karegi aage, and I hope saath mein jitne bhi iconic achievers hain yahan pe wo bhi aage badhte rahenge and apna naam roshan karenge. थैंक यू मैम. लॉस टुडे वेरी सैड न्यूज़. अभी क्या कहना चाहेंगे, कितनी ज़्यादा दुख हुआ इस बात को लेकर आपको? और क्या, आई थिंक लूजिंग योर फादर इज लाइक लूजिंग अ पार्ट ऑफ यू दैट आई थिंक यू कैन नेवर रिकवर फ्रॉम. आई डोंट रियली वांट टू मार्क इट ऑन दैट बिकॉज आई थिंक आई वुड लाइक टू कीप द मेमोरी ऑफ माई फादर एक्सट्रीमली क्लोज टू माई हार्ट बिकॉज ही वॉज एन एक्सट्रीमली हैप्पी, लविंग, काइंड, गिविंग मैन. उनका जन्मदिन है और मुझे आज दो दो अवार्ड मिले हैं, तो मुझे लगता है वो उन्हीं की ब्लेसिंग्स हैं जिनकी वजह से मुझे आज खड़ी हूँ यहाँ और मुझे दो अवार्ड्स मिले हैं ऑन हिज बर्थडे. सो आई थिंक माई डैड इज़ वॉचिंग ओवर मी लाइक अ लिटिल एंजल समवेयर, एंड आई होप वेयर एवर ही इज़ इन अ बेटर प्लेस एंड दैट ही इज़ हैप्पी. सो आई हैव थ्री फिल्म्स, वन इज़ टिप्सी, वन इज़ इनकम्प्लीट मैन, एंड वन इज़ अ शो विद अमेज़न. Amazon, we are starting to shoot in the month of April. My other two films are almost done. Band of Maharajas is set to release once we finish with the post-production. So I have four things that are lined up this year. So I am very excited and I feel like I am blessed. After मैंने break ले लिया था बीच में, कुछ मैं interior designing का course कर रही थी, पढ़ रही थी, तो लोगों को लगा कहाँ चली गई है लंकिता. But क्या है कि life में मैं बहुत कुछ करना चाहती हूँ, and I am, though even though I could be ambitious, but I'm a person who likes to believe that जिस मोमेंट में मैं हूँ, मैं उस मोमेंट में क्या करना चाहती हूँ, मैं वो एंजॉय करना चाहती हूँ. सो आई बिलीव दैट माई लाइफ गोल इज़ टू बी समथिंग एंड समवन हु कैन मेक अ डिफरेंस बट ऑल्सो डू व्हाट शी लव्स टू डू, बी इट थ्रू हर आर्ट, हर क्राफ्ट और हर इंटेलिजेंस. थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू. मैम
what do you say about the RB Iconic Achievers Award and what the organizer of the award has said? You know, I'm just so grateful because I have received two awards on the same day, and I work so hard for this, just like every other artist, and I would like to dedicate these awards to every outsider out there who's trying to make it, because guys, I know that there's a lot of struggle, it can get very tough, but it's possible. Two awards ek din mein ho sakta hai. Pehle main sochti thi ki mujhe kabhi ek award bhi milega, but phir do mil gaye ek din mein, and I'm so grateful to Dr. Vijay Shastri and Rupa Shastri ji, and to receive this award from Shreyas Talpade sir, who is such an inspiration for outsiders like me. I'm so grateful to everybody here, to all my fans for making this happen, to my lovely team, Namita, Tasneem, Punyarthi. I'm so grateful to them. Ma'am, normal vibe, life is back. Project ke chal raha hai, aapka professional life mein kya ho raha hai, wo bataiye, future mein kya hai? So I'll talk about my professional life. I have two releases coming on MX Player, Khat and Roommates. And I've also started my own production house, which happened this year. And I recently had two releases again this year, so it started on a bang. Act Normal and Blink on Jio Cinema. And it's also releasing on Hotstar and MX Player. I have a show coming on Netflix called Eternally Confused and Eager for Love, which is being produced by Zoya Akhtar and Farhan Akhtar. I have a Tamil film coming up, and I have three Hindi films coming up. But I'm going to talk about it once the contract is signed. Thank you so much for your time. यहाँ कुछ रखना है क्या आगे या चलेगा? थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट, रियली अप्रिशिएट इट. मैम कह रही थी कि आरबी एकेडमिक अचीवर्स अवार्ड के बारे में और इसके फाउंडर के बारे में जी, तो आरबी का जो ये इनिशिएटिव है, रूपा जी और डॉक्टर शास्त्री ने जो लिया है फैशन को सेलिब्रेट करने का. ओके वन सेकेंड, एक बार फिर से ले सकते हैं ना, यहाँ पे थोड़ा डिस्ट्रैक्ट हो गया मेरे को. रिक्वेस्ट हाँ, कैन बी एक बार ही और फिर से. माई मेनी कॉन्ग्रेचुलेशन्स टू आरवी एंटरटेनमेंट्स एंड स्पेशली द फाउंडर्स रूपा शास्त्री जी एंड डॉक्टर शास्त्री. मैं उनको बहुत मैं उनकी बहुत सराहना करना चाहती हूँ कि वो फैशन के सब्जेक्ट के ऊपर यू नो प्रोत्साहन दे रहे हैं लोगों को. एंड फैशन एक ऐसी चीज़ है जो संगीत की तरह यू नो कम्युनिटीज जुड़ाता है, बॉर्डर्स के बियॉन्ड जाता है. सो आई एम वेरी हैप्पी टू बी अ पार्ट ऑफ फैशन विच इज़ ट्रूली एन आर्ट. इट्स एन आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन, इट्स एन इंडिविजुअलिस्टिक एक्सप्रेशन. एंड आई एम वेरी ग्रेटफुल कि मुझे उन्होंने इस अवार्ड के काबिल समझा, मुझे नवाजा गया एक फैशन दीवा के अवार्ड से. तो जितने भी मैंने खर्चे करे लाखों लाखों रुपये, अब मेरी मम्मी मेरे को उसके बारे में सुना नहीं पाएंगी क्योंकि वो उन्होंने मेरे लिए जस्टिफाई किया है. नो बट जोक्स अपार्ट, आई एम वेरी हैप्पी दैट दे आर फर्दरिंग दिस कॉज. एंड व्हाट आई वुड लाइक टू ऑल्सो से इज आई वॉन्ट टू थैंक एवरी वन इन माई टीम, all the makeup artists that have worked with me, my photographers, my stylists. I want to thank Namita, I want to thank Tasneem, I want to thank all the amazing people who I've gotten the opportunity of working with, and all the best RV Entertainment. I hope you go from strength to strength. Tasneem, वो तो अलंकृता कहेगी, हम नहीं कहेंगे आज अलंकृता. आई थिंक शिमर इज शिमरिंग, अगर आप नाम से ही देखें तो शिमर का मतलब है इज ग्लिटरिंग, इज डैजलिंग, इज बिडैजल्ड. जैसी दोनों आज तैयार भी होके आई हैं, आप देख सकते हैं दैट यू कैन सी द ग्लो ऑन देयर फेस बिकॉज देयर शिमरिंग थ्रू दैट. बट आई थिंक द एंटरटेनमेंट मीडिया फर्म दैट दे हैव इज एब्सोल्युटली लाइक अ फैमिली. ये सबका ख्याल रखते हैं, दे मेक श्योर कि जिसका जो टारगेट ऑडियंस है या जो टारगेट्स हैं उनके पर्टिकुलर पीआर स्टिंट में वो अचीव हों. एंड द बेस्ट पार्ट अबाउट देम इज़ दैट देर नॉट यू नो, अब जब एक मीडिया फर्म साथ काम करते हैं देर आर मेनी इंट्रिकसीज इन्वॉल्व. सो ये सबको, बी एट अ फोटोग्राफर, बी एट समबडी फ्रॉम द टीम, बी एट समबडी यू नो हुज़ एन एक्टर, ये सबको एक लेके चलते हैं. देर इज़ नो डिफ्रेंसिएशन बिटवीन छोटा बड़ा. एंड शी इज़ लाफिंग एंड स्माइलिंग बिकॉज आई थिंक शी इज़ रियली ऑकवर्ड अबाउट विनिंग एन अवार्ड. तो मुझे लगता है इनकी जो मेहनत है, इनकी ग्रोथ है, इट्स ऑल बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट योर हार्ड वर्क पेज ऑफ. सो आई थिंक दे आर वर्किंग रियली हार्ड एंड दे डिजर्व एवरी अवार्ड दे गेट बिकॉज एप्रिसिएशन से इंसान आगे बढ़ता है.
they're going to grow and blossom and get many partners and many more actors, and they're going to make a lot of money, and they're going to make sure all the actors and celebrities are exactly where they want to be. So we'll have movies coming from our end now soon. We're working on that. And we have friends like her who we'll keep promoting. Yes. And who's been always supported us. Always. They're family. They've always been with me. So thank you. Solo. शांति रखो करवाता हूँ अरे तू क्या बोल रहा है शांति रखो नहीं आई एम ग्लैड के मुझे सो मच ऑफ नॉइज इतनी आवाज़ है कि एंटरटेनमेंट अवार्ड मिल रहा है एंड आइकॉनिक अचीवर्स अवार्ड 2022 एंड आई एम हैप्पी कि मैं यहाँ आई हूँ और ऑल द बेस्ट टू एवरी वन न्यू टैलेंट आरवी एंटरटेनमेंट जो अवार्ड दे रहे हैं ये इन्होंने बहुत अच्छा ऑर्गेनाइज किया है सो वी आर इन वाशी राइट नाउ 4 पॉइंट होटल हाँ 4 पॉइंट शेरिटन होटल नवी मुंबई एंड ग्लैड के हम यहाँ आए एंड अवार्ड नाइट होगा मुझे लगा कि मैं थोड़ी लेट पहुँचूँगी बट इसलिए मैं 5:30 निकली थी तो भी आज संडे ट्रैफिक नहीं था बट मैं पहुँच गई जल्दी मुझे बहुत बुरा लगा जब कंगना ने ये हाँ जब मुझे बहुत बुरा लगा कि कंगना ने ये कहा कि ये तुम्हारे कोई भाई का घर नहीं है तो बहन सुन लो मेरी बात इतने टाइम से भाई शो चला रहे तुम्हारे दम तुम्हारे में दम है एक शो चला के दिखाओ भाई पिछले 15 सीजन से शो चला रहे भाई में बहुत दम है मुझे लगता है भाई में दम है बहन में दम नहीं है बहन को तो मैं यही कहना चाहूँगी बहन अपनी ज़बान पर काबू रखो और तुम तो हमारी बॉलीवुड को बहुत गालियाँ दे रही थी तुम वापस लौट कर आ गई इसीलिए कहते गालियाँ मत दो बॉलीवुड को तुम्हें आखिर बॉलीवुड की ही ज़रूरत पड़ेगी नहीं, आपको इनवाइट किया जैसा गेस्ट या तो आप जाना पसंद करेंगे चाहेंगे कि आप जाएं जी देखिए मैं एकता जी की फ़ैन हूँ और मैं एकता कपूर के लिए जाना चाहूँगी ना कि कंगना रनावत के लिए आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन कंगना रनावत मैं एकता कपूर जी मेरी आइडल है और वो जो भी शो बनाती है अच्छे शोज बनाती है और आई फील के एकता इज़ द बेस्ट बट अच्छी बात है लॉकअप जैसे नए शोज़ आ रहे हैं और ऐसे नए शोज़ आने चाहिए रियलिटी शोज़ बहुत सारे बनने चाहिए और मैं रियलिटी क्वीन हूँ और एकता जी मुझे बुलाएगी तो वाई नॉट मैं एकता जी आपके लिए ज़रूर आऊँगी बट कंगना के लिए डेफिनेटली नॉट क्योंकि उन्होंने हमारी बॉलीवुड को और बॉलीवुड सितारों को बहुत ज़्यादा खरी खोरी सुनाई है वो दूसरों को पॉइंट आउट करती है पोक करती है दूसरों सभी सेलिब्रिटीज़ के बारे में बहुत बुरा बुरा बोलती है और फिर भी उन्हें बॉलीवुड की ज़रूरत है तो पानी में रह के मगरमच्छों से बैर नहीं रखना चाहिए कंगना जी आप आ गई है बॉलीवुड में अच्छी बात है बट आप दूसरों से बैर मत रखो बी ग्रेड सी ग्रेड डी ग्रेड किसी को मत बोलिए आपका ग्रेड क्या है आप अपने पास रखिए थैंक यू ओके बात पकड़ लो ना आप हाथ मत लगाओ मेरी की बात नहीं आप लोग काम टच नहीं कर सकते नहीं अरे भी नहीं ओके डन यू डन प्लीज प्लीज कम नो नो आई डोंट हेलो अच्छा अच्छा ओके शी मस्ट गिव अ बाय नमिता आई क्या आपका जब अच्छा ओके ले लो Okay, please get
आई थिंक जो उन्होंने कोशिश की और जो इवेंट हो रहा है अबाउट द फैशन शो एंड अचीवर्स अवार्ड, यू नो द अवार्ड इज ऑलवेज गुड यार, मतलब इट्स अ नाइस पैट ऑन योर बैक. आप जो भी काम करते हो उसको कोई अगर रिकग्नाइज करे एक्नॉलेज करे तो उससे बढ़िया क्या चाहिए. एंड फैशन शो एक तो इतने महीने बाद इवेंट्स वापस शुरू हुए, हम जरा बाहर जा रहे हैं, कुछ चीज़ें कर रहे हैं, तो सबसे पहले तो इन दोनों के लिए तालियां कि इतना बड़ा अच्छा खासा इवेंट इन्होंने ऑर्गेनाइज किया. एंड फैशन इज समथिंग दैट वी ऑल लुक फॉरवर्ड टू, सो आई एम ऑल्सो लुकिंग फॉरवर्ड टू सम गुड टिप्स टुडे. नाही मला खरंच खूप आनंद होतो या गोष्टीचा की म्हणजे फॅशनचं असं मी म्हणालो की एक तर अचीवर्स अवॉर्ड त्यांचे जे आहेत ते तर म्हणजे अवॉर्ड्स कुठलेही अवॉर्ड असो ते प्रत्येकाला आवडतच नाही. मराठी माणूस प्रत्येक वेळी जी काही गोष्ट करतो, आज म्हणजे एक साऊथ फिल्म मी डब केल्यानंतर मला जे मराठी माणसांकडनं प्रेम मिळते त्याला काय तोड नाही. त्यामुळे मला असं वाटतं की कुठलेही मराठी माणूस कुठलेही पाऊल उचलतो तेव्हा अभिमानच असतो आणि खूप आनंदही होतो. सो या हे जे आज पावलं स्टॅम्पवर पण खूप पावलं उचलली जाणार आहेत, सो मला तीही बघायची. आपलं टॅलेंट सगळीकडे सर्वत्र आहे, यु नो, त्यामुळे आणि नवी मुंबई पनवेल वगैरे जागा आता काही लहान राहिलेलं नाही आहेत. ओके, सो तुम्ही असं तुम्हाला वाटतं पण खूप टॅलेंट आहे सगळीकडे आणि या जागी जर का असे ऑर्गनाईज होत आहेत इव्हेंट्स ही खूप छान गोष्ट आहे. कारण एकीचकडे कॉन्सन्ट्रेटेड राहण्यापेक्षा ते सगळीकडे असलं पाहिजे. जसं आज आमचे शूट्स पण लखनौमध्ये एवढी शूट्स होत आहेत किंवा भोपाळमध्ये होत आहेत, सिमिलरली मला वाटतं इट्स इम्पॉर्टंट की महाराष्ट्राचं जे टॅलेंट आहे ते सगळीकडे त्यामुळे असे इव्हेंट्स होणं गरजेचं आहे. ऍब्सोल्युटली मी तेच म्हणतोय की यु नो एक प्लॅटफॉर्म कोणीतरी अवेलेबल करून देणं ही खूप मोठी गोष्ट आहे आणि टॅलेंटची खरंच काही कमी नाही आहे. त्यामुळे आज त्या जे काही कार्य करतात आणि लोकांना शोधून किंवा मॉडेल्स शोधून आणि खूप छोट्या छोट्या गावांमध्ये इतकं चांगलं टॅलेंट आहे, सो असा प्लॅटफॉर्म प्रत्येकाला आज करून देणं अनफॉर्च्युनेटली त्या जेव्हा आम्ही सुरुवात केली तेव्हा असं काही नव्हतं. आम्ही पृथ्वी थिएटरच्या बाहेर प्लॅटफॉर्म परफॉर्मन्स असायचा, ते आम्ही करायचो की कोणतरी बघेल आणि काम देईल. सो आज एवढ्या मोठ्या लेवलवर आज कोणीतरी प्लॅटफॉर्म उपलब्ध करून देते ही खूप मोठी गोष्ट आणि त्यासाठी त्या दोघांचंही खरंच खूप अभिनंदन. नाही सी एव्हरी स्टेप इज इम्पॉर्टंट, असं इमिडिएटली ओव्हरनाईट काही गोष्टी होत नाहीत. आंब्याचं झाड लावतो तेव्हा त्याला 3 वर्ष लागतात, 4 वर्ष लागतात फळ यायला. सो आय थिंक एव्हरी स्टेप इज इक्वली इम्पॉर्टंट आणि प्रत्येक प्लॅटफॉर्म इज इक्वली इम्पॉर्टंट. फक्त मला असं वाटतं की ज्या लोकांना हा प्लॅटफॉर्म अवेलेबल करून रादर मिळतोय त्यांनी त्याचा पुरेपूर उपयोग आणि फायदा उचलला पाहिजे. म्हणजे कुठलाही छोटा मोठा कोई काम छोटा आहे बडा नाही होता. नाही बहुत ही बेहतरीन रहा, जो लोगों का जिस तरीके से प्यार मिला है, मतलब डबिंग के लिए इतना प्यार मैं लाइफ में पहली बार देख रहा हूँ, यू नो. सो सो आई एम वेरी हैप्पी, वेरी डिलाइटेड एंड कंप्लीटली हम्बल्ड बाय द एक्सपीरियंस. सो आई वुड लाइक टू थैंक पीपल फॉर द अमाउंट ऑफ लव दैट दे शावर्ड ऑन मी. अरे पुष्पा झुकेगा नाही साला. They are very, very nice and they have invited me here for this amazing event and they are also hard working, so I really, really appreciate them and so I am here to appreciate them more than. Abhi sab kuch khol chuka hai aur shooting hamari start ho gayi hai aur kafi sari web series start ho gayi hai, to abhi hone wala hai sab shoot hone wala hai. तो आई एम जस्ट होपिंग कि अभी वापस से लॉकडाउन ना हो
and I'm really, really like excited, super excited that my web series is also coming and also movies releasing. So super excited and happy. I'm glad to be here at RV Awards. Thanks to Mrs. and Mr. Shastri for calling me here and inviting me here. I'm looking forward. I've been nominated for the award, so looking forward. I hope I'll be in the award and I'll be there. अभी एवरीथिंग इज टेकिंग ऑफ एंड अभी मेरी जो फिल्म है रेड वो भी अभी शूटिंग हम लोग जितना भी थोड़ा सा बाकी है वो भी कंप्लीट कर लेंगे और बाकी मेरे जो अदर प्रोजेक्ट्स है वो भी सब अभी शुरू हो जाएगा इन मंथ। लॉकअप के लिए आई वॉज बीन कॉल लॉकअप के लिए मुझे फ़ोन किया गया था लेकिन मैं कोई रियलिटी शोज में इंटरेस्ट नहीं हूँ राइट नाउ आई एम नॉट मच इंटरेस्टेड इन डूइंग रियलिटी शोज मुझे बिग बॉस से भी फ़ोन बिग बॉस के लिए भी काफ़ी बार फ़ोन किए हैं और लॉकअप के लिए भी मुझसे उन लोगों ने कॉन्टेक्ट किए थे बट आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन रियलिटी शोज राइट नाउ आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू डू मोर एंड मोर फिल्म्स और रियलिटी शोज तो कभी भी कर सकते हैं नहीं मुझे अभी सिर्फ फिल्म करना है मुझे रियलिटी शोज में जाना ही नहीं है आई हैव नेवर कम इन टू दिस इंडस्ट्री फिल्म में मैं पैसा कमाने के लिए नहीं आई फिल्म हैज़ ऑलवेज बीन माई पैशन और मुझे वो चीज़ पहले करना है और मुझे तीन तीन महीना क्योंकि आई हैव ऑलरेडी लॉट्स ऑफ वर्क कमिटमेंट सो यू नो लाइक आई हैव टू कम्प्लीट रेड आई हैव अदर प्रोजेक्ट्स एज ऑल लाइन अप एज सून एज आई कम्प्लीट रेड विल स्टार्ट विद दिम तो मैं टाइम कहाँ से देती हूँ थैंक यू What to say? Pictures? Okay. Let's give it up. For the web series. And the same time, I don't know what to say. Afterwards? ये बिग बॉस के लिए एंटरटेन अवार्ड मिला है या सो आई एम हैप्पी आई एम वेरी हैप्पी सॉरी इस बारे में नहीं बात करना चाह रही आई एम नॉट इन मूड यू नो सिर्फ अवार्ड के लिए बात कर रही हूँ थैंक यू वेर इज़ माई राजीव कॉल राजीव Awards and awards.
Thank you so much to RV Iconic Awards, Achievers Awards for this award. It's for popular style entertainment, so I'm so happy मुझे ये award मिला है. और मुझे मैं happy हूँ कि मतलब Big Boss ने इतना मुझे दिया है, मतलब सब लोग बहुत entertain हुए, तो I'm very happy about that. Big Boss is over now, lockup is coming, तो lockup में जाके काम कर रहे हैं? I am not going to lockup because एक दो और projects हैं मेरा जो मैं करने वाला हूँ. I think अभी एक दो महीने के अंदर आपको पता चल जाएगा मैं क्या करने वाला हूँ. I think so. Kangana is a good host, I'm sure. I know Kangana personally. In fact, I know I've known her for very many years. I've worked with Kangana also in the past. So, I think she'll be a good host. And do you think it can be compared to Big Boss as such? Who success has Big Boss ko mila hai aur kitne saalon? I think Big Boss ek alag format hai. Ye lockup alag format hai. To main actually ye kuch bol nahi sakta abhi because abhi lockup shuru nahi hua, abhi launch ho raha hai. To matlab Big Boss ka I think alag genre hai, ye alag genre hai. To hum dekhenge kya kya hota hai. Theek hai? Thank you so much. Finally. So this is like a entrepreneur award, and I'm so happy to achieve it. It's it definitely goes to my brand Amarso, our brand, and yeah, this is like an achievement. काफ़ी मुश्किल है, बहुत मुश्किल आ रही थी, बट ऊपर से कोविड के टाइम पे जो सिचुएशन आई थी उसमें वी सर्वाइव एंड इट्स बीन ग्रोइंग सिंस देन. सो या वी एक्चुअली प्राउड ऑफ अवरसेल्फ कि हमने ब्रांड को सर्वाइव किया और उसके बाद आगे बढ़े. सो या बट ऑल द एंटरप्रेन्योर्स आउट देयर, वी आर ऑल द बेस्ट टू एवरीवन एंड keep working hard and that. Yeah. Yes, I have done couple of things jo ek ek karke release hongi. Mera ek music single release ho raha hai bahut jaldi, doing a web series jo on floor ja rahi hai. So as an actor also I am now getting into a lot of more new stuff, experimenting with music, web. So thank you so much. Thanks. एक पिक ले.